हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप सबके लिए एक यम्मी एंड डिलीशियस धनिया चिकन की रेसिपी लेके आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल में नए हैं, तो प्लीज आपके मोबाइल स्क्रीन पर सब्सक्राइब का जो लाल बटन है उसे क्लिक कीजिए और जो घंटी आएगा उसे क्लिक करने के बाद उस घंटी को भी क्लिक करना बिल्कुल ना भूले, ताकि जब भी कोई नया वीडियो में डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए बनाते हैं धनिया चिकन। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। मैरिनेशन करने के लिए हम लेंगे 5 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल, नमक आपके स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर ½ टीस्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून, यहाँ पर मैंने लिया है 3 मीडियम साइज के लहसुन, 2 इंच अदरक का टुकड़ा और 10 से 12 हरी मिर्च, जिसे मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है। इसे मैं यहाँ पे डाल दूंगी। हम इसे पूरा नहीं डालेंगे, आधा यहाँ पे डालेंगे और आधा हम बाद के लिए तेल में डाल देंगे। दो चम्मच दही, अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम 1 घंटा के लिए ढक के रख देंगे। आलू को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है, हम इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल और ये कुकिंग हम मस्टर्ड ऑयल से करेंगे। थोड़ा सा तेल, 2 या 3 चम्मच तेल गरम हो जाए। तेल हमारा गरम हो चुका है, अब हम इसमें आलू को डालेंगे। मैंने यहाँ 3 मीडियम साइज के आलू लिया है, जिसको मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया। थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी, आलू को हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। आलू हमारा फ्राई हो चुका है, अब हम आलू को निकाल लेंगे। आलू को मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पे हमारा चिकन भी मैरिनेट हो चुका है। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे 5 टेबलस्पून। पहले भी मैंने 5 टेबलस्पून ऑयल डाला था, यहाँ पर फिर से मैं 5 टेबलस्पून ऑयल डालूंगी, मस्टर्ड ऑयल। गैस का फ्लेम मीडियम कर लीजिए। जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें कुछ खड़ा मसाला डालेंगे, जैसे कि 1 तेज पत्ता, यहाँ पे मैंने लिया है 3 इलायची, 3 लौंग और 1 टुकड़ा दालचीनी के। ये देखिए हमारा खड़ा मसाला हल्का सा फ्राई हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें प्याज। मैंने 3 मीडियम साइज के प्याज लिया है, उसको मैंने काट लिया है, चॉप कर लिया। प्याज को तब तक हम फ्राई करेंगे जब तक ये हल्का सा पिंक कलर का ना हो जाए। फ्लेम को मीडियम रखिए। ये देखिए प्याज हल्का सा फ्राई हो चुका है, हल्का लाइट पिंक कलर हो गया। अब हम बचा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट को यहाँ डाल देंगे। इसे मैंने बचा के रखा था थोड़ा सा। एक टमाटर डालेंगे और फिर से इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए प्याज टमाटर अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब यहाँ डालेंगे हम चिकन। बाद में यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल के हम डाल देंगे फ्राई किया हुआ आलू। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, ना चाहे तो ना डालें। ब्लैक पेपर पाउडर हाफ टी स्पून। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस चिकन को 10 मिनट तक ढक के कुक करेंगे मीडियम फ्लेम में, और बीच बीच में हम इसे चेक करेंगे। जब तक चिकन फ्राई हो जाए तब तक हम हरी धनिया का पेस्ट बना लेंगे। इसके लिए मैंने लिया है 2 बंच हरी धनिया, इसे मैंने धो लिया अच्छी तरह से। 1 मीडियम साइज का टमाटर, 1 ग्रीन चिल्ली और 3 से 4 लहसुन। इसका हम एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, एक फाइन पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम साइड में रख देंगे। 10 मिनट हो चुका है और मैंने इसे बीच बीच में चेक भी कर लिया था। ये देखिए चिकन और आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। मैंने जहाँ पर चिकन मैरिनेट किया था वहीं पे मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया और उसी पानी को मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। अब हम इसे ढक के और 5 मिनट तक पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुका है। ये करके रेडी हो गया है। अब इसमें हम जो पेस्ट बनाया था हरी धनिया का, उसे यहाँ पे डाल देंगे। थोड़ा सा पानी लेंगे इसमें हम। अच्छी तरह से मिला देंगे। अब इसे हम ढक के 2 से 3 मिनट तक धीमी आंच में कुक करेंगे। दो से 3 मिनट हो चुका है। अब इसे हम चेक करते हैं। ये देखिए, हमारा धनिया चिकन बनके तैयार हो गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा यम्मी एंड डिलीशियस धनिया चिकन बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। एक बार घर पर जरूर ट्राई कीजिए और कमेंट सेक्शन पर अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। टेक केयर एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।